दोस्तों आज हम सीखेंगे इतालवी भाषा के साउंड। इतालवी भाषा के शब्दों का सही ढंग से उच्चारण करने के लिए हमें ये साउंड आने चाहिए। वीडियो को छोटा रखने के लिए हम इन साउंड को 2 या 3 वीडियो में सीखेंगे और इन साउंड के साथ कुछ उदाहरण दिए गए हैं, कुछ शब्द दिए गए हैं जिसका मैं उच्चारण करके आपको बताऊंगा, लेकिन आपको उस शब्द के मीनिंग के बारे में अभी नहीं सोचना है, आपको सिर्फ साउंड पर फोकस करना है। तो आइए देखते हैं इतालवी भाषा के साउंड। का जैसे हमारे पास शब्द है फ्रेस्का, इसमें का साउंड आ रहा है। कासा, capito, cambiare, काने। दोस्तों अगला हमारे पास साउंड है को जैसे कि कोरिकारे। दोस्तों ये जो शब्द है कोरिकारे, इसमें आप दोनों ही साउंड को देख सकते हैं, को भी और का भी। और आप एक बात और देख पाएंगे कि ज़रूरी नहीं ये जो साउंड हम पढ़ रहे हैं ये हमेशा शुरू में आए या अंत में आए। ये शुरू में भी आ सकते हैं, ये अंत में भी आ सकते हैं और ये बीच में भी, मिड में भी आ सकते हैं। और आपको इन शब्दों के मीनिंग के बारे में अभी नहीं सोचना है। इसमें से कुछ नाउन होंगे, कुछ होंगे एडजेक्टिव और कुछ होंगे वर्ब्स, जो कि हम बाद में पढ़ेंगे। कोरिस्ता, कोरिंतो, कोरो, अमीको। दोस्तों अगला जो हमारे पास साउंड है वो है चे। दोस्तों ये साउंड आपको बहुत सारे इतालवी भाषा के शब्दों में देखने को मिलेगा और इसीलिए ये बहुत महत्वपूर्ण है। चेलुलारे, आलूचे, आफेचे, altrice, arance। दोस्तों अगला साउंड है ची, जैसे कि चीबो, चीना, चीप्रो, क्विंडिची, त्रेदिची। दोस्तों मैं आशा करता हूं कि आपको ये सारे साउंड समझ में आए होंगे और अगली वीडियो में हम और साउंड के बारे में जानेंगे। धन्यवाद।